आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनिर आलम आपका स्वागत करते हैं अपने YouTube चैनल पर, जिसमें दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कोरेक्स DX कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, ये कोरेक्स DX कफ सिरप है जो 100 ml के पैक में उपलब्ध है और जिसका कीमत 145 रुपीज़ है। इसे फाइजर फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है और ये किसी भी एलोपैथिक मेडिकल स्टोर के काउंटर पर आसानी से पाया जाने वाला कफ सिरप है। तो पहले हम जान लेते हैं कि कोरेक्स DX कफ सिरप में क्या क्या और किस मात्रा में मिला हुआ है। तो ईच 5 ml कंटेन डेक्स्ट्रोमेथोफॉर्मेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम और क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट 4 मिलीग्राम मिला हुआ है और ये सिरप अल्कोहल फ्री और कोडेन फ्री है। कोरेक्स DX कफ सिरप का उपयोग ज़्यादातर सूखी खांसी, सर्दी वाली खांसी और गले में खराश वाली खांसी को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। खांसी होने के कई कारण हो सकता है, जैसे धूल, धुआं और फिर बॉडी स्प्रे से एलर्जी होकर भी खांसी हो सकता है। मौसम में असमानता, जैसे दिन में गर्मी, रात को ठंडी होने से भी खांसी हो सकता है। बरसात के पानी में भीग जाने से, नदी या तालाब के ठंडे पानी में स्नान कर लेने से भी सर्दी खांसी हो सकता है। सर्दी होने पर कोई दवा खाने के बाद सर्दी सूख कर खांसी हो सकता है। सूखी खांसी में खांसी तो होती है लेकिन बलगम नहीं निकलता है और खांसने पर छाती में दर्द होने लगता है। कभी कभी ऐसा भी देखा गया है कि खांसी तो बहुत कम आती है लेकिन बलगम ज़्यादा निकलता है। ज़रूरत से ज़्यादा बलगम निकलना सेहत के लिए ठीक नहीं होता है। क्लोरफेनिरामाइन एंटीहिस्टामिन के रूप में कार्य करती है, जैसे सर्दी, छींक आना, आँख से पानी आना, नाक से पानी आना या फिर एलर्जी के कारण खांसी आना। इन सब कंडीशन में कोरेक्स DX कफ सिरप का यूज बहुत ही सफलतापूर्वक देखा गया है। तो अब हम जानेंगे इसके डोज के बारे में। डोज एबव 12 ईयर्स, 12 साल से ज़्यादा उम्र वालों के लिए 5 ml करके दिन में 3 बार बिना पानी के लिया जा सकता है। 8 से 12 साल तक के उम्र वालों के लिए 2.5 ml दिन में 3 बार बिना पानी का लिया जा सकता है और 2 से 6 साल तक के उम्र वालों के लिए 1.25 ml दिन में 3 बार बिना पानी के लिया जा सकता है। साइड इफ़ेक्ट: कफ सिरप लेने के बाद लेजीनेस या हल्का हल्का नींद जैसा महसूस हो सकता है। ऐसी हालत में मशीन ऑपरेट न करें, वाहन न चलाएं और डोज कम करें या नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। कोई भी दवा लेने से पहले नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें। कोई भी दवा अल्कोहल के साथ सेवन न करें। खांसी होने पर दही, केला या रेफ्रिजरेटर में रखे वस्तु का सेवन न करें। दवा परचेज करते समय एक्सपायरी डेट अवश्य देखें। दवा को बच्चों के पहुंच से दूर रखें। दोस्तों, वीडियो बनाने का मकसद है जानकारी बढ़ाना और नॉलेज में इजाफा करना। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी जानने और सीखने को मिला है तो औरों को शेयर करें। तो दोस्तों, थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।